हेलो दोस्तों, स्टडी 34 में आप लोग का स्वागत है। सेंट्रल क्लास क्रीमिक रिसर्च इंस्टीट्यूट के पोस्ट जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट और जूनियर स्टेनोग्राफर के स्किल टेस्ट डेट को रिलीज कर दिया गया है। पोस्ट जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट इसके लिए 14 to 16 मार्च 2022 को आयोजित किया गया है। आप लोग के मेल में एक लिंक भेज दिया गया है जिससे आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यदि कोई कैंडिडेट को वह लिंक नहीं मिला है तो अपना रोल नंबर, डेट ऑफ बर्थ, मोबाइल नंबर इस मेल पे मेल कर सकते हैं 15 फरवरी 2022 से पहले। नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर स्टेनोग्राफर, इसके लिए स्किल टेस्ट डेट 17 मार्च 2022 को आयोजित किया गया है। एडमिट कार्ड आप लोग के मेल में एक लिंक भेज दिया गया है जिससे आप लोग एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। यदि कोई कैंडिडेट को लिंक नहीं मिला है तो वह अपना नाम, रोल नंबर, डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर इस मेल पे मेल कर सकते हैं 15 फरवरी 2022 से पहले।